नमस्कार दोस्तों, मैं आपका नरेंद्र सैनी फ्रॉम आरोग्य अमृत। आज हम बात करेंगे जैसे किसी को नज़ला, खांसी या जुकाम या कफ जमा हुआ है या मतलब बुखार रहता है या हड्डियों में रमा हुआ बुखार है, तो आप ले सकते हैं तुलसी 6। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। आप तुलसी ले सकते हैं, गुनगुने पानी में लीजिए आधा कप और उसमें 5 बूंदें डालिए तुलसी की, और बस आपकी इम्यूनिटी बूस्टर है और बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और बाकी आप चिकित्सक के निर्देशानुसार इन चीज़ों को ले सकते हैं दोस्तों। बाकी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब करें और फेसबुक पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।